गाइस वीडियो के एंड तक देखना। बाहर से आवाज आ रही, चलो देखते हैं। गाइस इस टाइम भूत की मूवी देख रही है, बाहर तो कुछ देख भी रहे नहीं, हैं चलो। आप लोग, अब देख सकते हो। मैं तो नहीं डरा। हाँ हाँ मैं भी नहीं डरा। हाँ तो मैं कौन सा डर गई। तू नहीं डरा ना? देख जा मेरे लिए पानी वही लेके आ। पानी नहीं के भैया लिए मुझे दोनों मूवी देखनी है। बोलेंगे। भाभी तुम अब जाओ। उसमें कि तुम हाँ चले काजल, जाओ, तुम तुम नहीं चले डरी ना, जाओ। तुम लाओ। हाँ अब गाइस हाँ देख लाती सकते हूँ। हो, देखो। जी किचन में से पायल की आवाज आ रही है। क्या बोल रही हो? हाँ तुम दोनों जाओ देख कर आओ। चल छोटे। नहीं आ रही छोटे आवाज। देखो देखो अब भाई। हाँ आई। भैया आवाज आ रही है। हाँ, गाइस जो पायल की क्या आवाज करें? है ना, वो इस लड़की के पैरों में है, छोटे अब क्योंकि आवाज तो इसने बंद पायल कर पहनना दी। है हाँ भैया। इसलिए। अरे सुनो ये तो मेरी खुद की पायल की आवाज है। ये देखो। ओ भाई, क्या हो ओ गया? भाई देख सकते हो आप।